दोस्तों, क्या आपको भी अपने फ़ोन में या तो बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा है जब आपको कॉल करता है, या फिर दोस्तों किसी वीडियो को आप यूट्यूब पर देखते हैं, या फिर दोस्तों थोड़ा-थोड़ा साउंड आ रहा है, यानी हल्का साउंड आ रहा है, आपको ज़्यादा साउंड नहीं आ रहा है जब आप अपने फ़ोन को लिए थे न्यू, उसके जैसा आपको साउंड नहीं आ रहा है, तो भाई इसे ठीक कैसे कर सकते हैं? तो अगर दोस्तों आपका बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, और जिनका दोस्तों हल्का-हल्का आ रहा है उनको क्या करना है वो भी चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले सेटिंग्स में जाएँगे दोस्तों, और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको दोस्तों, साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पे देख सकते हैं, इस पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान से देखिएगा, तो आपका क्या होगा, ये जो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स है जैसे कि मीडिया है ना? ये आपका एकदम, इसको आपको ज़्यादा कर देना है आपको। फिर दोस्तों आपका वो जो है रिंग वॉल्यूम है, अगर आपको कोई कॉल करता है उस समय साउंड नहीं आ रहा है और आपका फ़ोन जो है क्या बोलते हैं यहाँ पे साइलेंट मोड में भी नहीं है, तो आप इसको क्या कीजिए, इस तरीके से फुल कर लीजिएगा, ठीक है? मैं अभी फ़िलहाल इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो बना रहा हूँ, तो फिर ये हमको डिस्टर्ब करेगा, ठीक है? फिर दोस्तों नोटिफ़िकेशन का आपको दिख जाएगा, इनको भी आप क्लिक करके क्या करेंगे, इसको ज़्यादा कम बेशी कर सकते हैं, और अलार्म का भी आप इसको सेट कर सकते हैं। तो ये सबको दोस्तों आप क्या कर लीजिएगा, इस तरीके से फुल कर लीजिएगा, ठीक है? इस तरीके से। तो आपका दोस्तों क्या होगा, जो बिल्कुल भी साउंड अगर नहीं आ रहा था तो आपको साउंड आना शुरू हो जाएगा। बट अब दोस्तों जिनका साउंड तो आ रहा है लेकिन हल्का-हल्का आ रहा है, पूरा साउंड नहीं आ रहा है, तो उनको क्या करना है, जाना है दोस्तों प्ले स्टोर में। क्योंकि उनका हुआ क्या है, उनका जो स्पीकर होता है दोस्तों, उसमें गंदगी बैठ जाने के चक्कर में आपका जो साउंड बहुत कम आता है। तो आप क्या कीजिएगा, या तो आप जो मैकेनिक को दिखा के स्पीकर को साफ भी करवा सकते हैं, या फिर प्ले स्टोर में जाएँगे दोस्तों, और यहाँ पे आपको सिंपल सर्च करना है, जो कि है दोस्तों, यहाँ पे लिखना है SOUND, साउंड बूस्टर करके आप सर्च करेंगे, ठीक है? यहाँ पे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अगर आप कुछ भी मिस्टेक करेंगे तो फिर आपको दिक्कत होगा, ठीक है? यहाँ पे काफ़ी सारे दोस्तों यहाँ पे ऐप मिलेंगे, लेकिन उनमें एक ऐप आपको ये वाला दिखेगा, वॉल्यूम बूस्टर, है ना? गोड डेव करके। इसका दोस्तों अगर आप डाउनलोड देखेंगे 50 मिलियन प्लस है, ठीक है? तो भाई ये एक सेफ ऐप है, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। आपको सिंपल इसको क्या करना है, पहले इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप जस्ट इसे ओपन करेंगे दोस्तों। ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे होगा क्या, कुछ इस तरीके से आएगा, तो आपको अलाउ कर देना है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा दोस्तों, नीचे दो चीज़ है, एक है वॉल्यूम, दूसरा है बूस्ट। तो भाई वॉल्यूम आप अपने हिसाब से 100 भी कर सकते हैं, है ना, कम भी कर सकते हैं, लेकिन आप देख लीजिएगा, आप यहाँ पे 60-70, है ना, यानी 70-80 तक आपको वॉल्यूम रखना है। और जो बूस्ट है दोस्तों, इसमें क्या कीजिएगा, आप हाईएस्ट क्या कर सकते हैं, 40 तक रख सकते हैं, ठीक है? 40 से आपको ज़्यादा नहीं रखना है। पहले आपको 30 में देखना है, 30 में देखेंगे, उसके बाद अगर आपको लगता है फिर भी साउंड कम है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा क्या कीजिएगा, इसको 40 तक कीजिएगा। 40 के ऊपर नहीं करना है, 40 के ऊपर करेंगे तो आपका स्पीकर जो है वो डैमेज हो सकता है, वो फट भी सकता है, ठीक है? तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा 40 रखना है, ये लोग नीचे लिख भी दिया है। तो पहले आप क्या कीजिएगा दोस्तों, वॉल्यूम 100 भी कर सकते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बूस्ट को दोस्तों आप 30 में ट्राई कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि फिर भी आपका साउंड कम आ रहा है, तो आप 30 से हटा के दोस्तों इसको क्या कीजिएगा, जो है 40 तक पहुँचाइएगा, ठीक है? उससे ज़्यादा नहीं करना है। 40 में दोस्तों अच्छा खासा आपको जो है साउंड सुनने को मिल जाएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आए, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है? 70, 30 या फिर दोस्तों 100 और 40, उससे ज़्यादा नहीं करना है। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा।